जिसने सर्दियों में तहज्जुद नहीं पढ़ी उसने कब पढ़नी? ओ भाई, कोई मजबूरी बन जाए तो फिर भी तो उठना है ना, दरवाजे पे दस्तक हो जाए तो फिर भी तो बिस्तर छोड़ना है। तो दस्तक अगर दिल पे हो, अल्लाह रसूल के पैगाम की दस्तक सवेरे जरा शहरी में उठा जाए, जरा मुसल्ला बिछाया जाए और रात के पिछले पहर वो कमाल होता है कि नबी करीम ने फरमाया अल्लाह पहले आसमान पर नज़ूल इजलाल फरमाता है जो उसकी शान के लायक है। रब फरमाता है कोई मांगने वाला उसे अता करूं, कोई दौलत